वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल गाइस JKSSB मेंटर्स। आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम आपके लिए फाइनेंस मैनेजमेंट, आपका जो सिस्टम है इंडियन फाइनेंस मैनेजमेंट, जो कि आपका न्यूली एडिट टॉपिक है, उस पर आज एक इम्पॉर्टेंट MCQs लाए हैं, जिससे आपका जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो आपको अच्छे से समझ आएगा। तो स्टार्ट करते हैं गाइस। तो पहला जो आपका जो ऑब्जेक्ट है ये पहला ऑब्जेक्ट है, इन्वेस्टमेंट कैन बी डिफाइंड। जो इन्वेस्टमेंट, इसको हम कैसे डिफाइन करेंगे? तो पहला आंसर है यहाँ पे, person's dedication to purchase a house or flat. B, per use of capital on assets to achieve returns. C, use of money on a production process of products and services. D, net addition made to the national capital stock. तो इसका जो आंसर है गाइज वो है बी। ऑलराइट गाइज, तो बी इज़ द करेक्ट आंसर हियर, जो कि नीचे दिया गया है। इन्वेस्टमेंट हम यूज़ ऑफ कैपिटल ऑन एसेट्स टू रिसीव रिटर्न्स, उसी को हम इन्वेस्टमेंट कहते हैं। तो ये आपको इन्वेस्टमेंट की डेफिनेशन यहाँ पे अच्छे से क्लियर होगी यहाँ पे। तो मूव ऑन करेंगे नेक्स्ट MCQ की तरफ। द कॉन्सेप्ट ऑफ फाइनेंशियल मैनेजमेंट इज, कॉन्सेप्ट क्या है फाइनेंशियल मैनेजमेंट का? पहला ऑप्शन है प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन। दूसरा ऑप्शन है ऑल फीचर्स ऑफ ऑब्टेनिंग एंड यूजिंग फाइनेंशियल रिसोर्सेज फॉर कंपनी ऑपरेशंस। सी है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ फाइनेंशियल मैनेजमेंट। डी है इफेक्टिव मैनेजमेंट ऑफ एवरी कंपनी। तो इसका आंसर है गाइस वो है बी, ऑल फीचर्स ऑब्टेनिंग एंड यूजिंग फाइनेंशियल रिसोर्सेज फॉर कंपनी ऑपरेशन। तो ये आपको फाइनेंशियल मैनेजमेंट का यही कॉन्सेप्ट है। कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से अब समझ आएगा। जो भी फीचर्स हम ऑब्टेन करते हैं यूजिंग अपनी फाइनेंशियल रिसोर्सेज यूज़ करता है ऑपरेशंस में। तो मूव ऑन करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की MCQ की तरफ। नेक्स्ट MCQ आपका क्या कहता है? व्हाट इज़ द प्राइमरी गोल ऑफ फाइनेंशियल मैनेजमेंट? क्या प्राइमरी गोल है? पहला यहाँ पे टू मिनिमाइज द रिस्क, टू मैक्सिमाइज द ओनर्स वेल्थ, टू मैक्सिमाइज द रिटर्न, टू रेज प्रॉफिट। तो इसका जो आंसर है बी, टू मैक्सिमाइज द ओनर्स वेल्थ। ओनर की वेल्थ जो है वो मैक्सिमाइज है, दैट्स अ प्राइमरी गोल ऑफ दिस फाइनेंशियल मैनेजमेंट। ओके, तो मूव ऑन करेंगे नेक्स्ट MCQ की तरफ। फोर्थ आपका MCQ है, ये क्या कहता है? ये कहता है व्हाट, जो आपका फोर्थ MCQ ये कहता है, व्हाट इज़ द कंजप्शन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स बेस्ड ऑन। तो GST जो कंजप्शन हम गुड्स और सर्विस टैक्स करते हैं, ये किस पर बेस है? इसका पहला ऑप्शन है डेवलपमेंट, बी ऑप्शन है डिविडेंड, सी ऑप्शन है डेस्टिनी, डी ऑप्शन है ड्यूरेशन, ई ऑप्शन है डेस्टिनेशन। तो इसका जो आंसर है गाइस वो है ई, डेस्टिनेशन। GST इज कंजप्शन ऑफ गुड्स एंड सर्विस बेस्ड ऑन डेस्टिनेशन। MCQ है आपका, द फाइनेंशियल मैनेजर इज अकाउंटेबल फॉर। फाइनेंशियल मैनेजर किसके लिए काम करता है, किसके लिए अकाउंटेबल होता है? अर्निंग कैपिटल एसेट्स ऑफ द कंपनी। बी, इफेक्टिवनेस मैनेजमेंट ऑफ ए फंड। सी आपका ऑप्शन है अरेंजमेंट ऑफ फाइनेंशियल रिसोर्स। तो डी ऑप्शन है प्रॉपर यूटिलाइजेशन ऑफ फंड्स। तो इसका जो आंसर है गाइज वो है सी, अरेंजमेंट ऑफ फाइनेंशियल रिसोर्स, ताकि वो अरेंज कर सके फाइनेंशियल रिसोर्स। इसको हम यही काम होता है फाइनेंस मैनेजर का। तो मूव ऑन करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो कह रहा है वो कह रहा है, द मार्केट वैल्यू ऑफ ए शेयर इज रिस्पॉन्सिबल फॉर। पहला ऑप्शन है यहाँ पे इन्वेस्टमेंट, द इन्वेस्टमेंट मार्केट। बी ऑप्शन है द गवर्नमेंट, सी ऑप्शन है शेयर होल्डर्स, डी ऑप्शन है द रेस्पेक्टिव कंपनीज। तो इसका जो आंसर है ए, द इन्वेस्टमेंट मार्केट। दैट मीन्स द मार्केट वैल्यू ऑफ द शेयर इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द इन्वेस्टमेंट मार्केट। दैट इज द करेक्ट आंसर हियर। ऑल राइट, तो मूव ऑन करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। MCQ आपका क्या कह रहा था? द कैपिटल बजट इज एसोसिएटेड विद। कैपिटल बजट किससे एसोसिएटेड है? लॉन्ग टर्म एंड शॉर्ट टर्म एसेट्स। बी ऑप्शन है फिक्स्ड एसेट, सी ऑप्शन है लॉन्ग टर्म एसेट, डी ऑप्शन है शॉर्ट टर्म एसेट। तो इसका जो आंसर है गाइस तो वो है सी, दैट मीन्स लॉन्ग टर्म एसेट। लॉन्ग टर्म एसेट, कैपिटल बजट इज एसोसिएटेड विद लॉन्ग टर्म एसेट्स, ये आपको याद रखना है। कैपिटल बजट क्योंकि ये लॉन्ग टर्म में चलता है, तो ये लॉन्ग टर्म एसेट से ही रिलेट होगा यहाँ पे। तो मूव ऑन करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। CAPM स्टैंड, CAPM किसे स्टैंड होता है? पहला यहाँ पे ऑप्शन कैपिटल एसेट्स प्राइसिंग मॉडल, कैपिटल अमाउंट प्रिंटिंग मॉडल, कैपिटल अमाउंट प्राइसिंग मॉडल, कैपिटल एसेट्स प्रिंटिंग मॉडल। तो इसका जो फुल फॉर्म है CAPM, इसका जो आंसर है पहला ही है, दैट मीन्स ए,
कैपिटल एसेट प्राइसिंग मॉडल, CAPM स्टैंड्स फॉर कैपिटल एसेट्स प्राइसिंग मॉडल, ये आपको याद रखना है। तो मूव ऑन करेंगे नेक्स्ट MCQ की तरफ। व्हाट डज फाइनेंशियल लिवरेज मीन्स? फाइनेंशियल लिवरेज किसको कहते हैं? पहले नो चेंज विद EBIT एंड EPS। दूसरा ऑप्शन द सेंसिटिव ऑफ द EBIT विद 0% विद रेस्पेक्ट ऑफ आउटपुट। सी ऑप्शन द सेंसिटिविटी ऑफ EP विद परसेंटेज चेंज इन द EBIT लेवल, तो इसका ऑप्शन है सी, द सेंसिटिविटी ऑफ EPS विद परसेंटेज चेंज इन द EBIT लेवल। ये फाइनेंशियल इस फॉर्मूला से हम मेजर करते हैं, लेवरेज मेजर करते हैं। ओके, फाइनेंशियल लेवरेज मेजर करते हैं। तो मूव ऑन करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फ्रॉम द हाँ, तो जो आपका जो लास्ट MCQ है वो नंबर 10 है, वो कहता है फ्रॉम द बिलो मेंशन्ड आइटम, इसमें से कौन सा, विच आर द फाइनेंशियल एसेट्स। हमें यहाँ इसमें से जो ऑप्शन दिए गए इसमें से रिकॉग्नाइज करता है फाइनेंशियल एसेट कौन है। पहला ऑप्शन है यहाँ पे मशीन, दूसरा ऑप्शन है यहाँ पे बॉन्ड्स, सी ऑप्शन है स्टॉक, डी ऑप्शन है B एंड C। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है गाइस वो है B, दैट मीन्स बॉन्ड्स। ओके गाइस, ऑल राइट। पसंद आया होगा ये MCQ सेशन टू क्लियर बेसिक्स, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल्स पे भी ज्वाइन कर सकते हो, जो इसी नाम से है JKSSB मेंटर्स, जहाँ पे हम डेली क्विज कराते हैं सब्जेक्ट वाइज, टॉपिक वाइज, जो बहुत हेल्पफुल रहेंगे आपके एग्ज़ाम्स के हवाले से। तो आप प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स कीजिए, अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए, ताकि हम नेक्स्ट टाइम ऐसे ही आपके लिए अच्छे अच्छे MCQs लाए। तो आप हमारी टेलीग्राम चैनल डेफिनेटली ज्वाइन कीजिएगा, JKSSB मेंटर्स के नाम से। आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ क्लिक करके आप वो ज्वाइन कर सकते हैं। ओके गाइज, ऑल द बेस्ट, थैंक यू सो मच, टेक केयर।